Мы сфоткаем. Люд. स्टार्ट है इसके स्पैट बोर्ड वहाँ से ऊपर वाली वाटरफॉल थी ज़बरदस्त किस्म की, पर ये इन्होंने देखें यहाँ पे ये बंद किया हुआ है, तो इधर से हम आगे नहीं जा सकते। अगर हम यहाँ से आगे जाते हैं तो आगे ऊपर टॉप पे जो है वो एक वाटरफॉल आती है बड़ी ज़बरदस्त, तो वो उधर से दिखाते हैं, उसका नीचे व्यू गिर रहा है। तो मैं तो आया इसीलिए था, चलें वापस करते हैं, उसी पुरानी वाटरफॉल की तरफ चलते हैं। यहाँ से ये जो राडो वाटरफॉल है 0.2 किलोमीटर है और ऊपर हमने पहुँच जाना था। चलें अब हम क्या खूबसूरत ज़बरदस्त, चलें नीचे चलते हैं। घना जंगल, मज़े का। जब बारिश होती है, बारिश में बड़ा मज़ा आता है। हल्की हल्की बारिश हो रही हो, बंदा बड़ा एंजॉय करता है। फिसलन भी होती है यहाँ पे, पर आप ट्रैकिंग शूज़ पहने तो मेरे ख्याल में कोई मसला नहीं होता। तो अब हम नीचाई की तरफ जा रहे हैं। ये फैमिली के साथ हम आए तो एहतियात करें यहाँ पे, और ज़बरदस्त है। चलें आगे चल के देखते हैं क्या होता है।
ये वाटर स्ट्रीम है यहाँ पे। ये देखें इस दफ़ा ये रेस्टोरेंट है, काफ़ी बड़ा रेस्टोरेंट, एक नया बना है, पहले नहीं था, रेस्टोरेंट बनाया इन्होंने। चलें एंजॉय करते हैं आगे जाके।